जाओ बेटा, आ जाओ, शाबाश। ये जो हरियाणा से पानी छोड़ा गया इतना पानी इसी रोड पे है। उधर से जाने का रास्ता इधर से जाना पड़ेगा। कवर से निकाल, कवर से बाहर। अरे आ जाओ, अरे नहीं डूबोगे, अरे नहीं, घबराकर नहीं डूबोगे। चलो यार, चले जाओ यार, तुम्हारे को देखे। बस में बैठ जाओ। आप लोग यहाँ पे हट जाओ थोड़ा। अरे भाई जी, अरे हट जाओ आप यहाँ से थोड़ा, जगह बनाओ। आगे ना जाए। ये गीतांजलि कॉलोनी में पानी भरा हुआ है। कई फुट पानी भर चुका है बारिश का। नाला टूट गया है तो देखो मकान डूबे पड़े हैं। कई फुट पानी है भाई। ये मकान तो एक मंजिल तो डूब के दिखे। लाइट क्या नहीं चला रहे हैं ऊपर? लाइट ये कोई फोन फान वगैरह कुछ जला रहे हैं, छात पे बैठे हैं। और ये गिर जाए मकान में, खामा बैठे ये। रास्ता भी पड़ भी सका है भाई साहब, निकालने पड़ेंगे यहाँ से। जकाड़ेंगे इन भी ये एनडीआरएफ वाले निकालेंगे, निकालने पड़ेंगे भाई। हाँ हाँ, क्या हो गया? फंस गए हुए सब। ये गीतांजलि कॉलोनी।